कान में सू आवाज़ आती है या कान से कम सुनाई आता है, तो ये उम्र के साथ में वात बढ़ने की तकलीफ की वजह से ये चीज़ें होती है, या हड्डियाँ कमज़ोर होने की, मतलब खास करके कान के अंदर 3 हड्डियाँ होती हैं जो धीरे धीरे डैमेज होती है और उसकी वजह से भी ये चीज़ें होती है। तो खास करके इसका रीज़न जो होता है ना, वात बढ़ना होता है। तो उसके ऊपर सबसे बड़ी रेमेडी जो है, तिल का तेल कान में डालो, कान भर कर डालो, और तिल का कच्चे घानी का तेल डालो, तो बहुत अच्छा काम होता है। लेकिन उसको पहले कुनकुना कर लेना, उसका इन्फेक्शन निकाल लेना, उसके बाद में डालना, ठीक है। दूसरा, मार्केट में बिलवादी तेल आता है या महानारायण तेल आता है, जो कान के अंदर डालो तो भी ये चीज़ें खत्म करने में, जड़ से खत्म करने में मदद करता है। धन्यवाद।